स्पॉन्सर्ड बाय वर्मा ज्वेलर्स सोलन। मंडी जिला में बर्फबारी के कारण बंद अधिकांश सड़कों पर यातायात बहाल कर दिया गया है। बर्फबारी वाले क्षेत्रों में विद्युत आपूर्ति सहित अन्य मूलभूत सुविधाएं बहाल करने पर भी विशेष ध्यान केंद्रित किया गया है। उपायुक्त मंडी अपूर्व देवगन ने जानकारी देते हुए बताया कि उन्होंने कहा कि मंडी जिला में पिछले 2 से 3 दिनों में ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हिमपात तथा निचले इलाकों में बारिश हुई है। इससे कुछ क्षेत्रों में भूस्खलन से सड़कें बंद होने के कारण यातायात बाधित हुआ था। इनमें से अधिकांश को फिर से बहाल कर दिया गया है।